तो हेलो फ्रेंड्स, आज हम इसकी कनेक्शन करेंगे जैक पिन और फीमेल सॉकेट। ये माइक पिन को लंबा कर सकते हैं, इसी के लिए मैं बना रहा हूँ। कभी कभी छोटी पड़ जाती है तो इसके लिए मैं इसका उपयोग कर रहा हूँ। तो आइए हम इसकी कनेक्शन करेंगे, आप वीडियो में बने रहें। तो इसको खोल लेते हैं। मेरा खोल गया है। इसका वायर देख सकते हैं, वायर हम इसको बनाएंगे और फिर इस तरह धीरे धीरे काट के इस तरह निकाल लेंगे। आप वीडियो को पूरा देखें, तब आपको समझ में आएगा। आप इस प्रकार से इसको एक साइड में कर लेंगे सारा। ये होगी हमारी ग्राउंड और ये होगी हमारी मेन ऑडियो का। इसको भी निकाल लेते हैं। चलिए, ये तो निकल गया। अब इसमें सोल्डरिंग कर लेंगे। पहले ही इसमें हल्का हल्का सोल्डरिंग कर लेंगे, कुछ इस प्रकार से देख सकते हैं। जिस तरह मैं कर रहा हूँ आपको भी उसी तरह करना है। वीडियो अगर पसंद आती है तो एक लाइक कर दें। धुआं मेरे मोबाइल में ही जा रहा है, सॉरी। इससे होता क्या है कि इसमें हम सोल्डरिंग करते वक्त टाइम नहीं लगेगा। पहले अगर इसमें सोल्डरिंग कर देते हैं तो पहले हम इसकी सोल्डरिंग करेंगे। इसमें मैं आपको बता रहा हूँ, देखिए ये 1 नंबर हुआ, ये 2 नंबर और ये 3 नंबर। तो आपको प्लस वाली 2 नंबर में देना है। देख लीजिए आप 2 नंबर कहाँ पे है। देखिए 2 नंबर ये वाला है, तो ये रहा 2 नंबर। देखिए यहाँ पे भी मेंशन किया गया है। देखिए आपको दिख रहा है, तो 2 नंबर है। ये 1 नंबर है, ये 3 नंबर है। तो ये इसमें हम प्लस वाला देंगे। तो पहले इसमें हम सोल्डरिंग पेस्ट लगा के सोल्डरिंग कर लेते हैं हल्का। अब हम इसको प्लस में देंगे, कुछ इस प्रकार से प्लस। ओके दोस्तों, तो इसको हम नीचे रख लेते हैं। इसको प्लास के मदद से पकड़ लेना है, ताकि सोल्डरिंग करने में दिक्कत ना हो आपको। आपकी सुविधा। ठीक है, अब इसमें हम सोल्डरिंग करते हैं। आप प्लस वाली वायर 2 नंबर में जाएगी, देख लीजिए 2 नंबर में जाएगी। देखिए अच्छे तरह से हम इसमें सोल्डरिंग कर दिए हैं। और ये रहा मेरा ग्राउंड में 1 नंबर में दे सकते हैं और 3 नंबर में, दोनों में दे सकते हैं इसमें। तो इससे पहले ये जो खाली है इस तरह सट ना जाए, इस तरह टच ना हो जाए, तो हम इसमें सेलेविंग चढ़ा देंगे, कवर। इसमें हम कवर चढ़ा देंगे। ये रहा हमारा 3 नंबर का सेलेविंग। इसमें 2 नंबर नहीं था मेरे पास, इसको आप नाप लीजिएगा और उसके बाद इसको कट कर लेंगे। ओके दोस्तों, अब इसमें हम सोल्डरिंग कर देंगे कुछ इस प्रकार से। तो फिर हम इस तरह
इसको भी कर लेंगे। आप चिमटे की मदद से भी कर सकते हैं। चिमटा ले लीजिए, लेकर कीजिएगा। देखिए सोल्डरिंग अच्छी तरह से हो गया है। ताकत भी लगा के आपको देख लेना है, ये सिर्फ टच नहीं होना चाहिए। तो इसको लगाते हैं। इस तरफ माइक पिन अगर आप बना रहे हैं तो इसका प्लस वाला पॉइंट 2 नंबर में दीजिएगा। देखिए मैं 2 नंबर में ही दिया हूँ। देखिए 2 नंबर में है। कोई भी माइक का पिन बना रहे हैं तो इसको पॉजिटिव का 2 नंबर में जोड़िएगा। हर माइक में चलेगा। तो आइए इसको हम लगा लेते हैं। ये रहा। देखिए लग गया। कोई इस उल्टा साइड में हम जैक पिन लगाने वाले हैं। जैक पिन लगाने वाले हैं। पहले से सोल्डरिंग कर दें, इसमें आसानी होता है सोल्डरिंग करने के लिए। तो आइए हम इसमें भी सोल्डरिंग कर लेते हैं। आपको अच्छी तरीके से करना है, जैसे आपको अच्छी तरीके से करना है जैसे हम कर रहे हैं। देखिए ये हो गया। अगर आप मेरे चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आप यहाँ तक देख लिए हैं तो वीडियो को एक लाइक कर दें। मोटिवेशन में हमें मिलता है, मोटिवेशन के लिए आप एक लाइक कर देंगे। इसको और अच्छी तरीके से हम सोल्डरिंग करेंगे, अच्छी तरीके से सोल्डरिंग करेंगे। देखिए हो गया है। इसके बाद हम इसको प्लास की मदद से इसको दाब देंगे ताकि ये वायर घिंचाएगा नहीं। अगर आप वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करिएगा। तो चलिए हो गया। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ एक लाइक कर दें। तो ये रहा हमारी कॉर्ड बन के रेडी है। अगर आप वीडियो को पूरा देखे हैं तो उसके लिए धन्यवाद। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।